कहानी एक ऐसी चिड़िया चुड़ैल की है जो गांव में फल बेचकर गांव के सभी पक्षियों को उठा लिया करती थी। गांव वालों फल ले लो, मीठे फल ले लो, स्वादिष्ट फल ले लो, सबके मनपसंद फल ले लो। जो मेरे फल खाएगा वो हमेशा स्वस्थ रहेगा। भैया और बहनों फल ले लो। इतने में नानू चिड़िया अपनी माँ से कहती है, मम्मी मम्मी मुझे ये मीठे फल चाहिए, मुझे ये फल खाना है मम्मी, खरीद दो ना मम्मी। तभी चुड़ैल चिड़िया कहती है, हाँ हाँ आजा जल्दी आजा, मीठे और स्वादिष्ट फल ले जा। नहीं बेटा, ऐसे ही हर किसी से फल नहीं लेना चाहिए, हम तो जानते भी नहीं इसे, पता नहीं कहाँ से आई है इस गांव में। लेकिन नानू चिड़िया फिर भी नहीं मानी और जिद करती रही कि मुझे फल लेना है। तब नानू चिड़िया की माँ ने उसकी जिद के कारण उस चुड़ैल चिड़िया से फल खरीद लिए। ऐसे ही वो धीरे धीरे सारे फल उस गांव में बेच देती है और फिर अपने घर वापस चली जाती है। फिर जैसे ही रात होती है, ए मेरे मीठे स्वादिष्ट फल, तुम्हें जिसने खाया है उसको मेरे पास ले आ, मैं तुम्हारा यहाँ इंतजार कर रही हूँ। चुड़ैल चिड़िया का इतना कहते ही सभी पक्षी खुद ही अपने घर से निकलने लगते हैं और थोड़ी ही देर बाद वो सभी पक्षी चुड़ैल चिड़िया के पास पहुँच जाते हैं। तब चुड़ैल चिड़िया कहती है, ये हुई ना बात, आ गए तुम सब के सब, बा मेरे भूतिया फल। अब हम सब आपके गुलाम हैं चुड़ैल जी, अब हम वो करेंगे जो आप हमें बोलोगी करने को। चलो तुम दोनों जाकर मेरे लिए खाना बनाओ, क्योंकि मुझे अच्छा खाना बनाना नहीं आता। चुड़ैल चिड़िया का ऐसा कहते ही वो दोनों खाना बनाने लगे और फिर चुड़ैल चिड़िया कहती है, अब बस इस गांव में कुछ ही पक्षी बचे हुए हैं, अब मैं उन्हें भी अपना गुलाम बना लूंगी, फिर उसके बाद दूसरे गांव चली जाऊंगी और भी पक्षियों को उठाने के लिए। वहीं दूसरी तरफ पक्षी गायब हो रहे हैं। ये खबर पूरे गांव में तूफान की तरह फैल जाती है। सभी गांव वाले जिनके घर से पक्षी गायब हो रहे थे वो रोने लगे। फिर दूसरे दिन गांव में चुड़ैल चिड़िया फिर से फल बेचने जाती है। गांव वालों फल ले लो, मीठे फल ले लो, स्वादिष्ट फल ले लो, सबके मनपसंद फल ले लो, जो मेरे फल खाएगा वो हमेशा स्वस्थ रहेगा। भाइयों और बहनों फल ले लो। और आज भी चुड़ैल चिड़िया ने अपने सभी फल गांव में बेच दिए और जब वो फल बेचकर अपने घर वापस जाने लगती है तभी खुशी के कारण जोर जोर से हंसने लगती है। फिर वो अपने चुड़ैल के रूप में आ जाती है। उस समय नूना चिड़िया अपने घर के बाहर झाड़ू लगा रही थी। वो ये सब देख लेती है कि ये फल वाली तो एक चुड़ैल है। तब वो चुपके से उसका पीछा करने लगती है और चुड़ैल चिड़िया के घर पहुंच जाती है। वहां पहुंचकर वो देखती है कि गांव के पक्षी उस चुड़ैल चिड़िया के घर में हैं और वो सभी उसके गुलाम बने हुए हैं। ये देखकर नूना चिड़िया अपने गांव वापस आ जाती है और सारी बातें गांव वालों को बता देती है। वो जो फल बेचने आती है वो एक साधारण चिड़िया नहीं है, वो एक चुड़ैल चिड़िया है। आज जब वो फल बेचकर वापस जा रही थी तो वो अपने चुड़ैल के रूप में आ गई थी और मैंने उसे देख लिया। फिर मैंने उसका पीछा किया। जब मैं उसके घर पहुंची तो मैंने देखा कि हमारे गांव के पक्षी उस चुड़ैल चिड़िया के घर में हैं और वो सभी उसके गुलाम बने हुए हैं। तभी गांव वाले कहते हैं, अब हम सब अपने घर वालों को उस चुड़ैल चिड़िया से कैसे बचाएं? ऐसा करते हैं, हम सब मिलकर उस चुड़ैल चिड़िया के पास चलते हैं और उससे पूछते हैं आखिर वो चाहती क्या है, वो हमारे गांव के पक्षियों को क्यों उठा रही है। कुछ समय बाद सभी पक्षी चुड़ैल चिड़िया के घर पहुंच जाते हैं। बाहर निकलो चिड़िया चुड़ैल, बाहर निकलो, हमें पता चल चुका है तुम ही हमारे गांव के पक्षियों को फल बेचकर उठा रही हो, बाहर निकलो जल्दी।
हाँ, मैं ही हूँ वो फल वाली। अपने भूतिया फल से गांव के सभी पक्षियों को उठा रही हूँ। लेकिन तुम हमसे चाहती क्या हो? तुम्हें क्या चाहिए? तुम हमारे गांव के पक्षियों को क्यों उठा रही हो? मुझे स्वादिष्ट खाना बनाना नहीं आता और मुझे अपनी भूख मिटाने के लिए खाना चाहिए ही होता है। इसलिए मैं गांव के पक्षियों को उठा रही हूँ, जिससे मैं उनसे स्वादिष्ट खाना बनवा सकूं। ये सुनकर गांव वाले हैरान रह जाते हैं और फिर सोचने लगते हैं, इसका मतलब ये चुड़ैल चिड़िया बुरी चुड़ैल चिड़िया नहीं है। ये हमारे घर वालों को मारना नहीं चाहती, बल्कि उनको अपना गुलाम बनाकर उनसे खाना बनवाना चाहती है। तभी वो सब सोचने लगते हैं, अगर हम चुड़ैल चिड़िया के साथ एक प्रस्ताव रखें तो शायद वो हमारे घर वालों को छोड़ दे। तब वो चुड़ैल चिड़िया से कहते हैं, अगर हम तुम्हें रोज स्वादिष्ट खाना बनाकर दें तो क्या तुम हमारे घर वालों को छोड़ दोगी? तब चुड़ैल चिड़िया थोड़ी देर सोचती है और फिर कहती है, हाँ बिल्कुल, मुझे तो बस स्वादिष्ट खाना ही चाहिए। इतना कहते ही वो चुड़ैल चिड़िया सभी पक्षियों को छोड़ देती है और फिर गांव के सभी पक्षी भी रोज चुड़ैल चिड़िया को स्वादिष्ट भोजन देकर जाने लगे।